शायद भाई आप बिजली के काम करते थे पहले जो है कुवैत में, तो मुझे ये बताया, यहाँ भी करते हैं, तो मुझे ये बताइए जो टावर है और इस पे जो है वायर जो गया है, तो इसमें से देख रहे हैं कि आवाज़ आ रही है, तो ये आवाज़ क्यों आ रही है, ज़रा मुझे आप बताइए अपने व्यूअर्स को। मैं अपने व्यूअर्स को यही बताना चाहूँगा, देखिए ये हाई वोल्टेज करंट इसमें जी 11,000, समझो, ठीक। 11,000 वोल्टेज है और ये अल्टरनेटिव करंट है। ये अल्टरनेटिव करंट क्या होता है? अल्टरनेटिव करंट यानी कि ये तरंग, अल्टरनेटिव मीन्स तरंग होता है, तरंग के रूप में कभी उठता है कभी वो होता है। इसका मतलब यानी कि ये थक्का थक्का, यानी कि एक बार लाइट बुझती है जलती है, बुझती है जलती है, बुझती है जलती है, लेकिन हमारी आंखों को प्रतीत नहीं होता जी। हाँ, तो जब ये टिक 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 करता है उसी में जलती बुझती है, इसलिए वो आवाज़ करता है। ये तो 11,000 वोल्टेज है जी। इसमें तो आवाज़ तो होगी ही। जी। अल्टरनेटिव करंट की वजह से इसमें आवाज़ें होती हैं, जहाँ पकड़ता है वो छोड़ता है, पकड़ता है छोड़ता है, पकड़ता है छोड़ता है, पकड़ता है छोड़ता है, ये है इसमें इसका काम। मतलब ये जो है, इसलिए आवाज़ आती है, ये तरंग है ना। ऐसे ही जो है काम करता है, तो क्योंकि इसीलिए ये आवाज़ आती है। स्टूडेंट हैं साइंस के, हमने अच्छी तरह से पढ़ा हुआ फिजिक्स में ये। तो गाइज आप समझ गए होंगे कि क्यों इसमें आवाज़ आ रही है। ठीक है, तो अब हम यहाँ से जा रहे थे, तो देखिए कि यहाँ पे भट्टी है, अंगूठी की भट्टी यहाँ पे है ना साहिब भाई? अंगूठी का कारखाना, अंगूठी का कारखाना यहाँ पे प्रोडक्शन होती है अंगूठी, यहाँ अंगूठी का निर्माण होता है। ठीक है गाइस। अच्छा ये बताइए कि ये खेत में जो है क्या बोया है हमारे ये बाएं तरफ? भाई हमारे बाएं तरफ खेतों में बोए, सरसों बोई है और मटर बोई है। ये मटर है जी जी, तो ये मटर का खेत है। तो यहाँ देखिए तारों पे जो है चिड़ियाँ जो है बैठी हैं, तो क्या इनको करंट नहीं लगता है? नहीं लगता। क्यों नहीं लगता है? करंट लगने के लिए अर्थिंग लगना जरूरी होता है जी। इसलिए जब तक अर्थिंग नहीं पकड़ेगा तब तक करंट नहीं मारेगा। अच्छा, जब तक अर्थिंग नहीं पकड़ेगा तब तक करंट मार ही नहीं सकता है। ये बात। तब तो शायद भाई अब तो आजकल जो है अब तो गर्मी का मौसम आ ही गया है। सुबह शाम ठंडी पड़ती है। तो इस समय आप बता सकते हैं कि कितना डिग्री टेम्परेचर होगा? तकरीबन 24-25 25 डिग्री का टेम्परेचर है इस समय। तो ये देखिए आप, ये देखिए यहाँ पे काम चल रहा है। नमस्कार। I got the juice like a snow cone, ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Señoritas going loco, make it bounce like a pogo. All my haters see rojo, they big mad cause they coming up short like Frodo. Activate the beast mode, I keep it hot, give your brain a heat. ये जो काली मिट्टी है ना, उसी में इसका फॉर्मर डाल के उसका साँचा तैयार करते हैं। तब इसमें पीतल गला के उसी में डालते हैं और उस साँचे में जगह जगह पे अपना चला जाता है। ये क्या कर रहे हैं? ये जो निशान लगा रहे हैं ताकि वो इसी के जरिए ये इस समय जो है जो बना चुके थे उसको फिर अब निकाल रहे हैं। अब यानी कि साँचा लगा चुके हैं। हाँ। और यहाँ पे ये क्या कर रहे हैं? वो भी वही काम कर रहे हैं। ये तो निकाल रहे हैं दादा मगर ये तो लगा रहे हैं उसमें। ये लगा रहे हैं, ये साँचा बना रहे हैं, वो साँचा बना चुके हैं। अच्छा। फिर इसको यहाँ आग में जो है यहाँ ऐसे रखते जाएंगे और फिर उसके बाद वो देखो वहाँ भट्टी में
पीतल गला रहे हैं जी। पीतल गला रहे हैं, उसके जरिए एकदम द्रव के रूप में पीतल होगा उसमें। अब इसमें देखो छेद में पीतल डाल देंगे, अंदाजा होता है लोगों को कितना जाना चाहिए, डाल देंगे तो वो जहाँ अंगूठी का जो साँचा बना है उसी में जाके उस टाइप का हो। फिर ये अंगूठियाँ जो है मार्केट में, फिर उसके बाद बहुत से काम है। क्या काम है फिर इसके बाद? अरे फिर उसके बाद घिसाई करवाएंगे, फिर उसके बाद पॉलिश करवाएंगे, फिर कस्टमर खरीदेगा, फिर अरे अपने ग्राहक लोग खरीदेंगे, मेला वाला जाएंगे, बहुत से काम है। तो मतलब ये खाली शुरुआती काम है अभी? जी, ये तो यहाँ प्रोडक्शन हो रहा है, यहाँ निर्माण हो रहा है। ये देखिए डामर, इससे क्या होता है? मिट्टी को इसमें मिलाया जाता है। फिर क्या, मिट्टी काली होती है एकदम। अच्छा, ये जो काली हो गई है एकदम ये इसकी देन है, एक दूसरे से जुड़ी रहती है। मिट्टियाँ जो है एक दूसरे से जुड़ी रहती है। तो समझ गए हम, तो हमारे गाइड भी समझ गए होंगे। तो ये शायद भाई ये बता सकते हैं ये क्या है? ये है, इसमें भी अंश रहते हैं पीतल। और ये क्या कर रहे हैं इधर? ये क्या काम हो रहा है? ये जो अंगूठी टेढ़ी वेढ़ी हो गई हो उसको सीधा कर रहे हैं। जैसा कि आपने सुना कि क्या कैसे काम होता है, अंगूठी का निराशा का निर्माण कैसे होता है, तो आप लोग समझ गए होंगे। तो गाइस इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहेगी, बस आपको एक काम करना है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और ये वीडियो अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं ऐसी किसी और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।